May Ma Saraswati give everybody the strength, the knowledge to take this country forward. Namaskar, Param Pujya Sarasangh Chalak Ji and all the dignitaries on the stage. Sabse pehle toh, I am totally in disbelief that I have been called as a chief guest, Pramukh Atithi, for this glorious program which marks a historic event year after year in our country. Jaise ye news WhatsApp mein circulate hone laga, mujhe vishwa bhar se calls aane lage, logon ka jo pyar hai, logon ki jo khushi hai, woh usme dikhne lagi. I really, really thank each and every person of the Sangh Parivar, the Swayam Sevaks, for giving me this honor. Dil se. Some moments, some occasions are life-changing and they leave such a huge impact on one's journey on this planet. And today is definitely one of them for me. Firstly, meeting Param Pujya Mohanji in Mumbai. The meeting was in person, one-on-one, which was such a fulfilling experience that I'm sure that many people in this country would love to experience this. I'm really lucky and fortunate. You know, he could have actually just sent a WhatsApp message, or he could have just sent a Swayam Sevak's message to me that aap aaiye yahan par, and I would have come very easily. But no, the invitation was personal, one-on-one, with a lot of love, with a lot of respect, and with a lot of warmth. It really touched me. And then coming here to Nagpur to experience this, something that really, really, I mean, what can I say? It was a mind-blowing experience, as we young people, we say. You know, this grand function that is happening, going to the Smarak, paying tribute, all this is really something that, you know, Mohanji's simplicity, his love, this spectacular program, all these arrangements, I really don't know how the coordination happens between all of you all. It is really, really so surprising and so happy I'm feeling. And today, after seeing all this, it has made me an even more proud Bharatiya Nagarik today. संगीतकार और गायक लोगों से अगर भाषण देने को बोलेंगे ना, तो वो बहुत घबरा जाते हैं और मैं भी घबराया हुआ हूँ. अगर गाना वाना गाओ, दो तीन गाना गाओ बोले तो आराम से हम लोग गा लेते हैं, लेकिन ये ज़रा सा आई थिंक, बट जो रिस्पॉन्सिबिलिटी मोहन जी आपने मुझे दिया है वो मैं समझता हूँ क्या है. तो इसके लिए मैं जो भी बोलूँगा, अगर मुझसे कुछ गलती हुई तो आप लोग प्लीज़ मुझे माफ़ कर दीजिए, बिकॉज आई एम नॉट यूज टू स्पीकिंग दैट मच. RSS और उनका जो प्यार है देश के प्रति और देश के लिए जो काम सभी इसके परिवार के सदस्यों ने किया है, कर रहे हैं और करते रहेंगे, इसके बारे में मैं आप लोगों से क्या बोलूं. मैं सिर्फ आप लोगों को नमन कर सकता हूं, आप लोगों से आशीर्वाद ले सकता हूं. मैं सिर्फ धन्यवाद कह सकता हूं कि हमारे अखंड भारत का जो विचार है, हमारे कल्चर, हमारे ट्रेडिशन, हमारे संस्कृति को बचा के रखने में इस देश में आप लोगों से ज्यादा किसी और का योगदान नहीं है. थैंक यू फॉर दैट. मैं थोड़ा सा अभी डाइवर्ट होके थोड़ा म्यूजिक के बारे में बात करूंगा, क्योंकि मुझे म्यूजिक के अलावा कुछ आता नहीं सर. इन अ ग्लोरियस कंट्री वी हैव म्यूजिक विच इज सो रिच इन हेरिटेज दैट इट रेंजेस बैक टू मेनी सेंचुरीज. And वो एक खजाना है, that's a treasure that we have, which no other country in the world has got. Everyone knows the significance of, अभी आप लोगों ने गाया, the most powerful mantra, Om. जब हम ओम गाते हैं, it resonates through every organ of our body. Our नाट्य शास्त्र, our उपनिषद, our वेदास, this is a land where we say asatoma sadgamaya, asatoma sadgamaya, tamasoma
ज्योतिर्गमय मृत्योर्मामृतं गमय ओम शांति शांति शांति। ये विश्व शांति मंत्र है, प्रेइंग फॉर एवरी ह्यूमन बीइंग्स पीस, एवरी क्रीचर्स पीस। दिस इज व्हाट इज आवर कंट्री एंड दैट इज व्हाट वी नीड टू मेक द प्रेजेंट जनरेशन एंड द नेक्स्ट जनरेशन अंडरस्टैंड एंड रियलाइज। यू नो पीपल लाइक मी, वी आर नॉट पॉलिटिशियंस एंड वी डोंट नो laws, we don't know intricacies of how a country functions, but every citizen, whichever profession he is in, maybe he is a corporate person, he is a carpenter, he is a dancer, he is an actor, he is a sportsman or a musician like me, you have certain responsibilities as a proud Bharatiya Nagarik that you need to show some respect, some allegiance, some love for the essence of this country through your work and through your core competence. I'm not saying that aap aisa kuch karo jo aapko samajh bhi nahi aa raha, something that is out of your vocabulary. Har ek kshetra mein experts hain, wo apne kaam karenge. Aap apne kshetra mein whatever you're comfortable with, but make a difference in our country. You can contribute to inspiring the next generations with your own field of expertise. For example, being a musician, I always think it is my duty to spread our music which has been there for years and years and years, that music all over the world. जब मेरा concert होता है, Bollywood के concert करते हैं, 14 साल, 15 साल, 16 साल, 25 साल के बच्चे हैं, उनका annual function है, शायद वो enjoy करने आए हैं, वहाँ पर नाचने आए हैं, गाए हैं, it's a year celebration. लेकिन उस concert में भी मैं अपना कर्तव्य समझता हूँ कि जब मैं गा रहा हूँ कहीं ना कहीं अपने संस्कृति के बारे में, अपने शास्त्रीय संगीत और अपना डीप रूटेड कल्चर नेक्स्ट जेनरेशन को बताने का कर्तव्य मैं समझता हूँ। फॉर एग्जाम्पल ऐसे बच्चे बैठे हैं तो मैं शुरू हो जाता हूँ, सर जटाटवी गलत जल प्रवाह पाविपस्तले गले वलंबिलंबिता भुजंग तुंग मालिका डमट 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 डमन निनाद वड्डमर्वयम चकार चंड तांडवम धनो तुन शिवम शिवम। जब ये सुनते हैं बच्चे ऑटोमेटिकली, ये ऐसा मंत्र है कि ये ऐसा गाना है कि आप यू विल फील द पावर, और वो फील करते हैं और उनको समझ में आता है हमारे कल्चर क्या है। जब गाने कंपोज करता हूं मैं समझता हूं कि यह मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आगे की पीढ़ी उनको हमारे शास्त्रीय संगीत का दृश्य दिखना चाहिए, संगीत के माध्यम से, भले वो फिल्म गाना हो, भले वो एक्शन फिल्म हो, भले वो रोमांटिक फिल्म हो या थ्रिलर हो, लेकिन उसमें जब मौका मिले तो हमारा कल्चर आप नेक्स्ट जनरेशन तक पहुंचाइए। फॉर एग्जाम्पल एक रोमांटिक फिल्म जिसके लिए हमने गाना गाया था, मितवा कहे धड़कने तुझसे क्या, ये खमाज है, ये हमारे शास्त्रीय संगीत है, लेकिन ये गाना कमर्शियल जो स्ट्रीम में लेके आए तो हम अपने अगले पीढ़ी को खमाज का एक दृश्य दिखा सकते हैं और हमारा कल्चर एक्सप्लेन कर सकते हैं। कट्यार कालजात घुसली जैसे आपने अब बात कर रहे थे, कट्यार कालजात घुसली जब हम कंपोज कर रहे थे तब उसके डायरेक्टर मेरे मित्र हैं सुबोध भावे जी, हम दोनों, हम लोग इसके गाने बनाते वक्त फैंटेसाइज करते थे, यार ये गाना जब बनेगा, ये बंदिश बना रहे हैं हम, ये भजन बना रहे हैं, तो ये जो है ये हमारे कर्तव्य है। सो मोहन जी के साथ जब हम बैठे थे और वो बता रहे थे कि ये बैंड जो मार्चिंग बैंड है वो राग रागनियों पर आधारित कॉम्पोजिशंस बजा रहे हैं, आई थॉट व्हाट अ ब्रिलियंट आइडिया इट इज, व्हाट एन अमेजिंग वे, ये मैंने कभी सोचा भी नहीं है और कहीं देखा भी नहीं है, और इतने सुंदर सुंदर राग में हमारे जो मार्चिंग बैंड है वो बजा रहे थे, इट इज सच। और आगे भी चल के सर एनी, मैं किसी भी तरह का इसमें आई कैन बी इन्वॉल्व इन कंपोजिंग या सिंगिंग या प्लेइंग, आई एम ऑलवेज विथ यू, आई एम ऑलवेज अवेलेबल फॉर दैट। 11 साल पहले मैंने अपना एक अकेडमी शुरू किया था, शंकर महादेवन अकेडमी, और उसमें हम शास्त्रीय संगीत 90 से भी ज़्यादा कंट्री में हमारा शास्त्रीय संगीत विश्वभर में हम सिखा रहे हैं। तो इस तरह से यू नो फर्स्टली आई थिंक
we should all start feeling proud about our music and realize that we have one of the greatest forms of music and rhythms in our country. And this I'm speaking after experiencing playing and performing with musicians from all over the world. जब मैं संघ परिवार को देखता हूँ तो एक उदाहरण एक एनालॉजी मेरे दिमाग में आती है, उसके बारे में बोलूंगा और समाप्त करूंगा सर। अगर आप कोई भी धुन ले लें, विश्व के कोई भी धुन ले लें, वेदर इट्स अफ्रीकन, इंडियन, अरबिक, कोई भी धुन ले लें, उसके पीछे देर इज समथिंग कॉल्ड सरगम्स। अभी आप मैं एक धुन गाऊंगा, उसका सरगम है निजगा बाबा निजाम। हर घड़ी बदल रही है रूप जिंदगी, सानी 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 सागरी सनी धनी धनी। ये सरगम जो है, दिस इज लाइक अगर आप कोई भी नासा का भी बहुत बड़ा कंप्यूटर प्रोग्राम भी ले लें, उसके नीचे होता है बाइनरी कोड्स। अगर आप ब्रेक डाउन करेंगे तो बाइनरी कोड्स में आप उसको डिकोड कर सकते हैं। कोई भी आप शब्द लें, यू कैन डिकोड इट टू द रिस्पेक्टिव अल्फाबेट्स। सिमिलरली कोई भी आप धुन लेंगे तो उसके पीछे साइलेंटली खड़े हैं उसके सरगम, जो एक गीत को जान देती है और वो गीत को गीत बनाता है। जब मैं स्वयं सेवक को देखता हूँ, वो देश में कोई भी घटना हो, कोई भी प्रॉब्लम हो, कोई भी ओकेजन हो, जब ज़रूरत है वो भी पीछे खड़े होके साइलेंटली अपने देश के लिए काम करते हैं। तो अगर हम कहेंगे कि हमारा देश, अगर हम कहेंगे कि हमारा देश एक गीत है, तो हमारे जो स्वयं सेवक हैं वो उसके पीछे के सरगम हैं जो गीत को जान देते हैं। तो एक वक्त ऐसा मैं महसूस कर रहा हूँ, मैं सर से भी बोल रहा था कि विश्व भर में, मैं अभी पूरा अमेरिका घूम के आया, पूरा यूरोप घूम के आया, यूके घूम के आया, भारत और भारतीय नागरिक को पूरा विश्व रिस्पेक्ट के नज़रों से देखने लगा है, सारा जग। इसके लिए मैं कहता हूँ कि जहाँ भी हो, जहाँ भी जाओ, जब भी जाओ, सर उठाकर गर्व से कहो कि मैं भारत का एक नागरिक हूँ। बी प्राउड ऑफ दैट। वंस अगेन आई थैंक परम पूज्य सर संघचालक जी फॉर दिस ऑपर्चुनिटी, ऑल द डिग्निटरीज ऑन स्टेज। अगर मैंने कुछ गलत बोल दिया तो मुझे माफ़ कर दीजिए। एवरी मेंबर ऑफ द संघ परिवार, द स्वयं सेवक, फॉर दिस लाइफ टाइम ऑपर्चुनिटी दैट आई गॉट, जो मैं जिंदगी भर कभी नहीं भूलूंगा। एबीपी माझा, उघडा डोळे, बघा नीट।